मनुश्य की देनिक जीवन के अंदर अनेक तरह की मुहावरों का प्रियोग होता रहता है जिसके कारण से वक्के बड़े ही सुन्दरवय रोचक बन जाते हैं और आज का मारा मुहावरा है तुत्ती बोलना यानि आज में इस वीडियो के अंदर तुत्ती बोलना मुहावरे के अर्थ थे और इस मुहावरे के वक्किम प्रियोग के बारे में जानेंगे तो वीडियो को पूरा देखे सबसे पहले हम जान लेते हैं कि तुत्ती बोलना मुहावरे का अर्थ क्या होता है यानि इस मौवरे का अर्थ होता है प्रभाव जमाना दोस्तों जब कोई व्यक्ति किसी ऐसे कारिये को कर देता है जो भौती अच्छा माना जाता है या कुछ ऐसा कर देने के कारणे से किसी व्यक्ति की एक अलग ही पैचान बन जाती है जिसके कारण से लोग भी उस व्यक्ति के गुणगान करने लग जाते हैं कहने का आर्थ है कि उसका प्रभाव जम जाता है इस तरह से जब कोई व्यक्ति किसी भी कारण से अपना प्रभाव जमा लेता है तब तुत्ती बोलना कहा जाता है यानि तुत्ती बोलना मुहावरे का आर्थे प्रभाव जमाना होता है और जहां पर प्रभाव जमाने की बात होती है वहीं इस मुहावरे का वक्किम प्रियोग किया जाता है तुत्ती बोलना मुहावरे का वक्किम प्रियोग पहला वक्किम प्रियोग आग में फंसे बच्चे को बंचाने के कारणे राजेस की बहदूरी की लोग तुत्ती बोलने लगी दूसरा वाकिम प्रियूग जैसे ही महेस ने जिल्ले में टोप किया तो लोग भी उसकी तुत्ती बोलने लगी तीसरा वाकिम प्रियूग नरेंद्र मोधी के कारणा में देखकर बारत के लोग में उनकी तुत्ती बोलने लगी चुथा वाकिम परियूग तुम इन्चे इस तरह से बात नहीं कर सकती इनकी पूरे सहर में तुत्ती बोलती है पांच वाकिम परियूग जब से सूरज लोगों की मदद करने लगा है तब से उसकी तुत्ती बोल रही है छटा वाकिम प्रियोग तुमने ऐसा क्या कर दिया जिसके कारण से तुम्हारी तुत्ती बोलने लगी है साथ वाकिम प्रियोग जबसे महेसनी उस गुंडे को पीटा है तब से उसकी तुत्ती बोल रही है दोस्तों इस तरह से तुत्ती बोलना मुहावरे का वक्क्यम प्रियोग किया जाता है अगर आप इस मुहावरे के बारी में किसी भी परकार का पर्षन पूछना चाहती है तो आप अपना परसन कमेंट बुक्स में रख सकते हैं इसके अलावा अगर आप विबिन तरह की मुहावरों की बारी में और अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप हमारी इस चेनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाईए ताकि अगले विबिन तरह की वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास समय पर पहुँच सके और आप अनेक तरह की मुहावरों की बारी में ग्यान हासिल कर सके तो चेनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूले